अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि औरत के घर में उसकी सबसे फेवरेट जगह उसका किचन है, तो मैं भी अपना पहला व्लॉग अपने प्यारे से किचन से स्टार्ट कर रही हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ ज़र्दा पुलाव। तो यहाँ हमने पुलाव का मसाला भून लिया, यखनी भी बना लिया साथ में, और अब हम इसे 5 से 10 मिनट तक भूनेंगे अच्छी तरह से। जितना अच्छा मसाला भुना होगा उतना अच्छा पुलाव आपका रेडी होगा। और इसके साथ यहाँ मैंने चावल बॉईल करके चाशनी में डाल दिए मीठे चावल बनाने के लिए। और इसके साथ हमने इसके कलर्स भी, फूड कलर्स रेडी कर लिए हैं। ये जो आपको नज़र आ रहे हैं इनके फूड कलर्स हैं। और यहाँ पे चावल जैसे ही पानी सूखेगा इसमें हम फूड कलर्स ऐड कर देंगे, और मसाले को यहाँ भून के हम इसमें यखनी डाल के पुलाव चावल डाल देंगे पुलाव का। और यहाँ देखें पानी को उबाल आ रहा है, और यहाँ हम जैसे ही पानी आधे से ज़्यादा खुश्क हो जाएगा चावलों को दम लगा देंगे पुलाव को। और इसके बाद ये देखें आप, हमने मीठे चावलों के लिए उसका फूड कलर उसके ऊपर डाल दिया, और इसके बाद बाकी के लवाजमात भी हमने इसके ऊपर डाल दिए हैं, जैसे कि रसगुल्ला और बादाम पिस्ता वगैरह। इसके अलावा जो भी आप पसंद करते हो आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं आपको ज़रूर दूंगी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ देखें पुलाव को भी दम लग चुका है खैर से। और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब